एक बार चेक करो। ये पार्ट मैं निकाला हूँ गाड़ी से, और तो ये हमारे पास नया पार्ट है इसका। ये प्राइस है और पार्ट नंबर है, ठीक है। 3,348 रुपये का ये पार्ट है। देखिए लगभग पुराना है और ये नया है। तो इसको मैं लगाऊंगा, अगर आवाज़ चल। यहाँ पे मैंने बेयरिंग लगा दिया है, तो आराम से आपका बेल्ट निकल भी जाएगा और आराम से आप लगा भी सकते हो, ठीक है। अभी मैंने बेयरिंग जो ख़राब था ना उसको रिप्लेस किया है, और गाड़ी को स्टार्ट कर रहा हूँ। स्टार्ट किया मैंने और यहाँ से एक्सीलेट कर रहा हूँ मैं गाड़ी। तो अभी कुछ भी आवाज़ नहीं आ रही है, एकदम नॉर्मल हो गया। गाड़ी वारंटी में थी, इसके लिए वारंटी में रिप्लेस किया, तो आवाज़ हमारा चला गया। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को। थैंक यू फॉर वॉचिंग।